दोस्तों, कंस्ट्रक्शन वर्क में रिस्क की संभावना बनी रहती है। ज़रा एक झलक गौर से देखिए। कंस्ट्रक्शन वर्कर किस तरह आउटर एरिया से 4 फ्लोर ऊंचाइयां पर छड़ को ऊपर की ओर खींच रहे हैं, क्योंकि ऊपर ये लोग स्लैब जाल बांध रहे हैं, इसलिए छड़ को चढ़ाना ही होगा। अब बात करते हैं रिस्क की। ज़रा सोचिए, छड़ खींचते खींचते अगर रस्सी टूट जाता है तो ये कितना बड़ा रिस्क है। वो टूटे हुए रस्सी के साथ साथ खुद भी गिर सकता है। दोस्तों, ऐसे कंस्ट्रक्शन वर्कर के लिए एक लाइक तो बनता है भाई।